हेलो दोस्तों, वेलकम टू योर ओन यूट्यूब चैनल। दिस इज़ राजीव एंड यू आर वाचिंग डॉगी शो। दोस्तों, आज की इस एपिसोड में मैं आपके लिए सेंट बर्नार्ड के पपीज़ लेके आया हूँ, वो भी सिर्फ 9000 रुपीज़ में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ये देखिए, ये है सेंट बर्नार्ड के पपीज़। ये 2 फीमेल हैं, 2 फीमेल हैं और एक सिंगल मेल है। इनमें अच्छे बच्चे हैं, हैवी बोन है, हैवी हेड है, अच्छा कलर है, देख सकते हैं आप। अच्छी क्वालिटी के पपीज़ हैं। इनकी जो लोकेशन है वो मलेरकोटला पंजाब है। जी हाँ, लोकेशन जो है मलेरकोटला पंजाब है। ओनर का डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहाँ से उनके पास कॉल कर सकते हो या फिर व्हाट्सएप कर सकते हो। अच्छा है, इन्होंने इसकी जो प्राइस की जो डिमांड करी है वो 9000 रुपीज़ फॉर फीमेल, 9000 रुपये फीमेल के लिए एंड 14000 फॉर मेल, 14000 रुपये मेल के लिए। और अगर आप ये सारे इकट्ठे ले सकते हो तीनों बच्चे तो 27,000 रुपये आपको पे करने पड़ेंगे तीनों के लिए, जो कि प्राइस नेगोशिएबल है, आप थोड़ा बहुत नेगोशिएट करवा सकते हो। लोकेशन पंजाब मलेरकोटला है। देखिए, अच्छे बच्चे हैं, हेल्दी हैं, हैवी बोन है, अच्छा कलर है, अच्छे एक्टिव हैं। देखिए बच्चे किस तरीके से खेल रहे हैं, ये देखिए आप। तो जल्दी से अगर आप इंटरेस्टेड हो लेने के लिए, ओनर का डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है। 9000 rupees for female, 14,000 for male and 27,000 for all these puppies. This price is negotiable, so you are able to negotiate some money. अच्छे बच्चे हैं दोस्तों, मुझे बड़े प्यारे लगे ये। फिर भी एक बार आप लेने जाओ तो पेरेंट्स को अच्छे से देख लेना। अच्छे हैवी बोन एक्टिव बच्चे हैं, अच्छा सुंदर फेस है, एक्टिव हैं, हेल्दी हैं, गोलू मोलू से बच्चे हैं छोटे छोटे। ओनर का कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हो। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करो और वीडियो को एक दूसरे को शेयर किया करो। आपका अपना चैनल है, ये देखिए। सो थैंक यू दोस्तों फॉर कमिंग ऑन योर ओन यूट्यूब चैनल डॉगी शो की।